हेलो बच्चों, म्याओ किड्स टीवी में आपका स्वागत है। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर करें ताकि मैं आप सभी के लिए और भी अच्छी वीडियोस बना सकूं। थैंक यू। Kids, today we will learn domestic animals name और pet animals name। बच्चों, आज हम सीखेंगे पालतू जानवरों के नाम जिसे हम पालते हैं। चलिए सीखते हैं। बच्चों, बताइए ये कौन सा एनिमल है? ये है डॉग। डॉग को हम हिंदी में कहते हैं कुत्ता। बच्चों, बताइए ये कौन सा एनिमल है? ये है कैट। कैट को हम हिंदी में कहते हैं बिल्ली। अब बताइए ये कौन सा एनिमल है? ये है रैबिट। रैबिट को हम हिंदी में कहते हैं खरगोश। तो बच्चों, अब बताइए ये कौन सा एनिमल है? ये है हॉर्स। हॉर्स को हम हिंदी में कहते हैं घोड़ा। अब बताइए बच्चों, ये कौन है? ये है माउस। माउस को हम हिंदी में कहते हैं चूहा। अब बच्चों बताइए ये कौन सा एनिमल है? ये है टॉर्टोइस। टॉर्टोइस को हम हिंदी में कहते हैं कछुआ। अब बताइए बच्चों, ये क्या है? ये है कॉट। कॉट को हम हिंदी में कहते हैं बकरी। बच्चों, ये कौन सा एनिमल है? ये है सेब। सेब को हम हिंदी में कहते हैं भेड़। अब बताइए बच्चों, ये कौन सा एनिमल है? ये है काऊ। काऊ को हम हिंदी में कहते हैं गाय। बच्चों, ये कौन सा एनिमल है? ये है पिग। पिग को हम हिंदी में कहते हैं सूअर। बच्चों, बताइए ये क्या है? ये है डक। डक को हम हिंदी में कहते हैं बतख। बच्चों, ये कौन सा एनिमल है? ये है डोंकी। डोंकी को हम हिंदी में कहते हैं गधा। अब बताइए बच्चों, ये क्या है? ये है पैरोट। पैरोट को हम हिंदी में कहते हैं तोता। अब बताइए ये क्या है? ये है चिकन। चिकन को हम हिंदी में कहते हैं मुर्गा। आप बताएं बच्चों, ये कौन सा एनिमल है? ये है ऑक्स। ऑक्स को हम हिंदी में कहते हैं बैल।